ला चेंडू खेळपट्टीवर पडणार आहे तर उद्या जे असोसिएशनचे संघ आहेत ते नक्कीच आज सामने पाहत असतील त्यांना विनंती असेल की आपल्याला उद्या टायमामध्ये सामने सुरू करावे लागतील तर चार चार पाच पाच षटकांचे सुद्धा आपण हे सामने खेळू शकतो आपल्याकडे वेल असतात तर नक्कीच आपण पाच पाच षटकांचे सुद्धा खेळू सुजानने खूप मेहनत घेतली आहे सुजान हे सर्वांनी खूप मेहनत आहे दिगंबर भाईने जाधवने चांगला पाउंड चार चला हसन गेंद हसन की छी गेंद थी हल्की सी अपील कुणाल और कल्पेश प्रारंभिक बल्लेबाज एक मझे हुए बल्लेबाज कुल की जानिब से पिछले मैच में शानदार बल्लेबाजी करने वाले कुनाल दस छक्के जिसने लगाया था दोस्तों सिक्सटी नाइन रन बनाए थे कुनाल ने डेड बॉल, बॉल है रन, रन कैंसल ओके नफीस ने भी बहुत मेहनत है, है दोस्तों डॉट बॉल रन याठिकाणी मिलना नहीं है डॉट चेंडू बिंदी गेंद हसन जी हाँ पटकी भी गेंद ऑफ स्टम्प से बाहर अंपायर जी का इशारा वाइट बॉल का आता हुआ पहला रन अतिरिक्त के रूप में आता हुआ कुनाल कुनाल हम जब लंच ब्रेक यानी कि लंच कर रहे थे उस वक्त हमने दिगंबर जादव के घर पर बड़े स्क्रीन पर देखा था दोस्तों कुनाल को और ऐसा लग रहा था कि हम हाईलाइट देख रहे हैं यहाँ पर बहुत ही बढ़िया स्ट्रोक खेला है मिड विकेट के क्षेत्र में अच्छा क्षेत्र रक्षण उमेर का करीबी मामला हो सकता है क्या हुआ है देखना है नहीं अंपायर जी कह रहे कि महफूज है अपने घर में पहुंचे है कल्पेश जिसके कारण बल्लेबाज तो आउट नहीं हो गए इलावा इसके के दो रन भी मिलेंगे कुणाल को <laughs> शैलेशने खुद्ध खूप मेहनत घेतलेली आहे लॅनमॅनच्या भूमिकेमध्ये पीच परत रिपेअर करण्यासाठी चे मालक हा फिरसेमर अच्छा स्ट्रोक शॉर्ट ऑफ लेन गेन लेकिन ऑप्शन चे बाहर ये कोशिश अच्छी है हसन की भले गेंद शॉर्ट करा रहे हैं लेकिन ऑप्शन से बहुत ज़्यादा बाहर ज़्यादा मेहनत ज़्यादा ताकत लगाने की ज़रूरत पड़ रही है कुणाल को कुनाल सकपाल इस वक्त इस टूर्नामेंट में सर्वाधिक रन इंडिविजुअल बनाने वाले बल्लेबाज है दोस्तों सिक्सटी नाइन और इनका ये रिकॉर्ड इस टूर्नामेंट तक मुझे नहीं लगता कोई बल्लेबाज तोड़ पाएगा फिर भी क्रिकेट है रिकॉर्ड बनते ही है टूटने के लिए दस छक्के भी लगाए हैं दोस्तों बड़ा विक्रम बड़ा यहाँ पर कारनामा अंजाम दे इस बीच हवा में गेंद है यहाँ पर खिलाड़ी का वन हैंड कैच नोबल का इशारा कहानी में ट्विस्ट है बहुत बढ़िया कैच लिया था दोस्तों बहुत बढ़िया कैच एक बार टालिया बजनी चाहिए इस कैच पर अजलान उर्फ बाबे अजलान उर्फ बाबर बाबई बा� बाबई का ये बहुत ही बढ़िया कैच था भाई दे दे। बहुत अच्छा कैच बहुत अच्छा कैच अद्भुत कैच। नोबल अंपायर का इशारा था जिसके कारण फ्री हिट। हाँ इस बीच लीजिए कुनाल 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 क्या यहाँ पर आउट होगा यार लेकिन फ्री हिट, फ्री हिट। सॉरी हिट वाली गेंद है कैच बहुत ही बढ़िया दोनों ही कैच बहुत ही बेहतरीन पकड़े दोस्तों ब्रिलियंट पीस ऑफ फील्डिंग इसको कहते हैं उमदा फील्डिंग एस्ट्रॉनिशिंग फील्डिंग इसको कहते हैं बहुत बढ़िया उमदा आश्चर्यचकित करने वाली फील्डिंग जी हाँ इस बार भी देखे थोड़ी आगे गेंद की थी हालांकि ऑफ स्टम्प से बाहर थी लेकिन इस बार बिल्कुल तैयार थे कल्पेश और यहाँ पर रनआउट का मौका होगा क्योंकि अरसलान ने गिल्ले या भी खेड़ दी इसीलिए कहते हैं कि बचपन में कंचे खेलना चाहिए और अरसलान ने बहुत कंचे खेलेंगे देखिए सीधा सिंगल विकेट दिख रहा था स्टम्प दिख रहा था उसको क्योंकि इसको की दिशा से उन्होंने स्टम्प को उखाड़ा था और इस तरह से किमती विकेट कल्पेश के रूप में अनफॉर्च्युनेटली रनआउट होकर बाहर स्कोर हो चुका है सिंगल के साथ आठ हो गेंदे, गेंदे रन उद्या जे खेळाडू उद्या खेळणार आहेत त्यांच्यासाठी त्यांनी लवकर यावं अशी आता ह्या यूट्यूबच्या माध्यमातून ते प्रक्षेपण बघत असतील त्यांनी लवकर येण्याची विनंती आहे आपल्या इथे एक तज्ज्ञ समालोचक आलेत त्यांच्या काही म्हणी वाकप्रचार खास त्यांनी तयार केलेले आहेत तुम्हाला नक्कीच आनंद देतील पण खेळाला उशीर झाला ना नंतर मग सगळ्यांचाच मूड कमी होतो आठ रन एक विकेट के नुकसान पर पहिली परिओ आपली समाप्तीपर आहे प्रगती पथावरती आहे एक तिथांब परि आखिरी गेंद ओव्हर की आना बाकी हसन जी हाँ इस बार भी फुल्ड गेंद थी सीधे बल्ले से खेला था हल्के हाथों से क्योंकि पता था बल्लेबाज को उस दिशा में बहुत ही बेहतरीन फील्डिंग करने वाला खिलाड़ी मौजूद है बाबा जिसने बहुत ही बढ़िया कैच पकड़ा था और यह मजा ने मजा, मजा। दस रन दस रन एक विकेट के नुकसान पर कल्पेश कल्पेश ने आउट होने से पहले दो रन बनाए थे वलीद वलीद ने आखिरी ओवर में हमने देखा तो तुड़िल के विरुद्ध अपने टीम को जीत दिलाई थी बहुत ही उतार चढ़ाव वाला वो मुकाबला रहा था दिल की धड़कने बढ़ाने वाला इस मरतबा हवा में गेंद है खिलाड़ी गेंद के नीचे नन्ना मुन्ना खिलाड़ी और कमाल का कैच लपक लिया है दोस्तों वॉट सुपर डुपर कैच बहुत ही बढ़िया उतना पट पट लड़ इसे कहते हैं क्योंकि कुनाल का ये कैच लिया गया जिस खिलाड़ी ने पहले इनिंग में पहले मुकाबले में सिक्सटी नाइन रन बनाए थे दस सिक्स लड़े थे लगाए थे वही बल्लेबाज तो कुणाल इस वक्त दोस्तों अपने टीम के लिए केवल चार रन का योगदान देकर बैक टू तो पवेलियन और इस कैच पर दोस्तों तोसीफ़ पानसारे की तरफ से सौ रुपए का नकदी इनाम आया हुआ है ऐसी कदरदान व्यक्ति यहाँ पर बैठे हुए है दोस्तों तोसीफ़ भाई के लिए भी बहुत बहुत धन्यवाद और अनस के लिए सौ रुपये का इनाम है आपकी मेहनत रंग लाई है और आपके फ़न की कदर यहाँ पर करदरदार बैठे हुए है जो कर भी रहे हैं क्योंकि ये आसान कैच नहीं था लेकिन अनस को भी पता था कि इस कैच के लिए मुझे अपना हंड्रेड परसेंट एफर्ट देना होगा और 100 नहीं बल्कि 101 परसेंट अंतरराष्ट्रीय स्तर का यह कैच अनस द्वारा अन चषक में पकड़ा गया है दोस्तों तीनों ही कैच की अगर बात की जाए बाबा ने भी बहुत ही बढ़िया कैच वन हैंड से पकड़ा था फिर सीधे खड़े खिलाड़ी मजान ने भी अच्छा कैच पकड़ा था और अभी अभी अनस का भी एक अच्छा कैच प्रदीप स्कोर वहीं पर रुका हुआ दस रन हाँ धीमी गति की गेंद थी अच्छा स्ट्रोक क्योंकि इस स्ट्रोक को आप जानबूझ के मिड विकेट वगैरह के क्षेत्र में नहीं खेल सकते थे जो कि कोशिश होती है बल्लेबाज की बगैर गेंद के लाइन में आकर खेलने की पूरी आगे की तरफ गेंद को रखी थी लेकिन गेंद में कहीं ना कहीं थोड़ा सा टर्न था जिसकी वजह से उसको देखा परका और फिर शॉर्ट फाइन लेग में डिकले जोन में खेला जहाँ पर खेलना मुझे लगता मुनासिब भी था प्रदीप का एक रन मिलेगा प्रदीप को एक रन मिलेगा उनकी टीम को और एक रन से रनों की संख्या बड़ी देरी के बाद आयात को स्कोर कार्ड को हिलाने का मौका मिल रहा है ग्यारह रन दो विकेट के नुकसान पर चला बड़ी फास्ट करो कहा तुम्हें वेल वाया घालो तो मैं समझत नहीं यार कसा हुए दूसरा मैच चला घ्या याच्या पुढे आणखीन तुम्हाला सामना केला लक्षात असू द्या तुमच्या तुमच्यापैकी कोणता तरी संघ असेल खराब बॉल खराब बॉल एक बॉल का इजाफा एक रन का इजाफा अतिरिक्त मे अवांतर मे अवंतर के साथ बारा रन दो विकेट बारा रन दुसरा ओव्हर इक्तताम पजीर होने तो को है हाँ फिर से एक मरतबा वाइट बॉल अंपायर जी का इशारा आता हुआ अच्छी अंपायरिंग ऐसा लग रहा था कि शायद ये गेंद लेकिन देखिए वो बिल्कुल करीब है हमसे बेहतर वो जानते हैं और इसी कारण उन्होंने अपने मखसूस अंदाज में वाइट बॉल का इशारा भी किया हाँ इस मरतबा अच्छी गेंद थी इस मरतबा ऑफ ब्रेक देखने को मिला यहाँ पर पहले हमने देखा था कि लेग ब्रेक कर रहे थे लेकिन इस बार दोहरा कलात्मक गेंदबाजी का नमूना देखने को सादर किया यहां पर वलीद ने एक रन मिला और तेरा रन चौदह रन तेरह से बढ़ स्कोर पहुंचा सिंगल की सहायता से वलीद फिर से एक मरतबा धीमी गति की गेंद थी बैकपुट पर गए मोड़ दिया उसे लॉन्ग लेग के क्षेत्र में अनस का बहुत ही बढ़िया क्षेत्र और देखिए क्या कमाल का थ्रो किया है अनस ने आजकल सभी के कंधे उतरे हुए अक्सर देखने को मिलते हैं लेकिन वाकई में सराहना प्रशंसा करनी होगी दोस्तों अनस की कंधे की ताकत दिखा दी दोस्तों कि मेरे कंधों में काफी दम है शोल्डर मेरे मजबूत है इतनी दूर से सीधा अरसलान के पास थ्रो फेंका है यह अच्छे संकेत है फिर से एक मरतबा टेक्निकल फटका यहाँ पर खेला गया प्रदीप के द्वारा एक रन मिलेगा हिट विकेट है, विकेट है? दो बल्लेबाज देखे हमने आज हिट विकेट के भी देखे दे दोस्तों इससे पहले जो निर्णायक समय था उस वक्त बल्लेबाज जमरूद आउट हुए थे जिन्होंने शटकार शा, तो लगाया था लेकिन अनफोर्चुनेटली विकटो से उनका पैर छुआ था जिसके कारण हिट विकेट के तौर पर उनको मैदान से बाहर आना पड़ा था उनकी टीम इस प्रतियोगिता से बाहर हो गई थी तो ये होता है दोस्तों समय जिसके बारे में मैं कह रहा था ना कि समय अगर आपका खराब चल रहा हो तो आपके सीधे पार्ट पार से भी जो उल्टे होते और वैसा ही रहा क्योंकि छक्का तो लगाया था मैच तो वहां पर कंप्लीट किया था जमरूद ने लेकिन समय खराब था दोस्तों अपर तुड़ील का और हिट विकेट के तौर पर उनको आउट करार दिया गया था बैलेंस अपना आउट हो गया था उनका अपना नियंत्रण खो बैठे थे वो छक्का बहुत ही शानदार लगाया था बहुत लंबा छक्का लगाया था मेगा सिक्स और इस टूर्नामेंट का शायद सबसे लंबा भी वो हो सिक्स होगा हाँ यहाँ पर देखिए थोड़ा तो सा मिस टाइमिंग हुआ है ऑफ साइड में गेंद खेलना चाहते थे गेंद बल्ले के अंदरूनी हिस्से में लगी मिड ऑफ के क्षेत्र में आई जब तक गेंदबाज को गेंद गैदर करके खिलाड़ी थ्रो करते एक रन लेने का मौका था दो ओवर की समाप्ति सत्रह रन तीन विकेट के नुकसान पर बैट्समैन न्यू कमर अविनाश अविनाश सूरते एक टेनिस क्रिकेट का बहुत ही महान खिलाड़ी है राजपुरी गांव से जो बिलोंग करता है ऑलराउंडर अष्ट पेलो खिलाड़ी धुआधार बल्लेबाज तेज तर्रार गेंदबाज यहां पर इस अविनाश से उम्मीद होगी मिडल ऑर्डर में बल्लेबाजी के लिए इस बीच बहुत ही शानदार स्ट्रोक लेकिन खिलाड़ी गेंद के नीचे रईस ने बहुत ही बढ़िया कैच पकड़ा है दोस्तों रईस के मायने होते पैसे वाला रईस जाता है लेकिन ये रईस दिल का रईस है क्योंकि अच्छा कैच लपका है चौथे विकेट का यहाँ पर पतन हुआ है और सुयोग सुयोग ने अपनी टीम के लिए दो रन बनाए बैट्समैन रोहन रोहन आता खेलपट्टी पर ओवर पहली गेंद पर कामयाबी अल्ताफ ने पाई है इस मरतबा रोहन ने बहुत ही बढ़िया कवर के क्षेत्र में खेला है गैप में और दो रन मुकम्मल किए दोनों ही बल्लेबाजों ने दो रन के सात रनों की संख्या 19 रनों पर पहुंची उन्नीस रन चार विकेट के नुकसान पर पटकी हुई गेंद थी हल्के हाथों से खेला है उसे रोहन ने और दो रन भी मुकम्मल किए देखिए बेहतरीन रनिंग बिटवीन द विकेट काफ़ी दूर दूर तैनात फील्ड हल्के हाथों से खेला था रोहन को पता था अविनाश ने पहले प्लानिंग की थी कि बस अभी हमें कुछ इस तरह से भी रन लेने हो गए हल्के हाथों से खेला जानबूझकर हल्के हाथों से खेला था क्योंकि खिलाड़ी दूर तैनात थे अब उमेर को देखे सर्कल में तीस गज के दायरे में लाया गया है मिड विकेट शॉर्ट मिड विकेट के क्षेत्र में अगली गेंद अल्ताफ की दाहिने हाथ से अंपायर के बाएं जानब से फिर से मर्द पटकी हुई गेंद हवा में खेला है यहाँ पर कैच होगा और कोई गलती नहीं अच्छा कैच दूसरी सफलता इसी ओवर में अल्ताफ को मिलती हुई और रन वहीं पर रुके हुए है ट्वेंटी वन चला फास्ट या फास्ट या आज खेल के दीवाने देखिए दर्दी रसिक या ठिकाणी बसलेले आहेत त्या सर्व दर्दी रसिकांचा पुन्हा एकदा हार्दिक स्वागत मित्रांनो ज्या खेलाने आपल्याला अक्षरशः वेड लावला तो खेळ म्हणजे क्रिकेट ज्या खेलाने आपल्याला एक ओळख निर्माण करून दिली तो खेळ म्हणजे क्रिकेट आणि ज्याने एक आपल्याला मित्र परिवार बनवून दिलाय तो खेळ म्हणजे क्रिकेट आणि त्या क्रिकेटसाठी आज आपण नात्या या, ना या गावामध्ये आलोय जम ओहो यहां पर उमेर की कोशिश तो अच्छी थी कैच छूटा और बल्लेबाज ने यहां पर आसानी के साथ दो रन मुकम्मल किए तीसरे रन की मांग है मना किया बल्लेबाज ने क्योंकि तीसरा रन आसान नहीं था तीसरे रन की कोशिश होती तो नो डाउट बल्लेबाज जो कि स्ट्राइक पर था उसको आउट होना अनिवार्य था फिर अविनाश तो काफ़ी तेज़ी से दौड़ रहे थे लेकिन कहीं ना कहीं जो न्यू कमर्स बल्लेबाज था उसको मात्र आउट होना पड़ता इसलिए समय को पहचाना था पड़ा था हाँ ये बहुत ही अच्छी गेंद थी कदमों का इस्तेमाल करना चाहते थे अल्ताफ़ की इस गेंद का लेकिन गेंद निर्धार विकेट प्राप्त हुआ सफलता पाई और तेईस रन टोटल तीन ओवर की समाप्ति पर इस ओवर की अगर बात की जाए तो अल्ताफ ने इस ओवर में तीन विकेट हासिल किए और अगर रनों की बात की जाए तो कुल मिलाकर अल्ताफ ने छ रन है ना छः रन खर्च किए बहुत ही अच्छी गेंदबाजी रही और अहमद एलेवन महाड़ की टीम चलिए अपने ओपनिंग पेयर अरसलान जल्द से जल्द मैदान पर नमोदार करे भेजे अवतरित हो जाए क्योंकि इसके बाद उप उपान्त्य फेरी का सामना सुधा अपने खेला है लक्षा आसू आफ्ताबाई गोरमे आणि सलाउद्दीन बाय कबले दोन्ही या ठिकाणी आलेले आहेत उपस्थित आहेत तुमचा सुद्धा नक्कीच मनपूर्वक आभार सहर्ष स्वागत विनंती असेल आपण सुद्धा या व्यासपीठावर या प्रत्येकाने आपल्या आयुष्यात कधीतरी क्रिकेट खेळलेला असतो मित्रांनो त्यांची पावले आपोआप मैदानाकडे बोलत असतात प्रत्येकाने आपल्या आयुष्यात कधी ना कधी क्रिकेट खेळलेलाच असतो त्याची बघा आपण पावले आपोआप मैदानाकडे वळत असतात आणि असे मान्यवर आज या ठिकाणी ऑलिम्पिक मध्ये पण झालाय ही देखील गोष्ट क्रिकेटप्रेमीसाठी खूप आनंदाची असेल खऱ्या अर्थाने डीके आता टेनिस क्रिकेटचा स्तर खूप वर गेलेला आहे कारण आय एस पी एल जी स्पर्धा होणार आहे एक करोड रक्कम असलेली ती स्पर्धा आहे अख्ख्या भारतीय देशामध्ये ती खेळवलं जाणार आहे नऊशे नव्याण्णव रुपये त्याची रजिस्ट्रेशनची फी आहे परंतु त्याचे एखाद्या खेळाडू ऑप्शनमध्ये तीन लाख बेस प्राईज आहे बेस प्राईज आहे म्हणजे विचार करा की क्रिकेट टेनिस क्रिकेटचा स्तर किती वर गेलेला आहे मित्रांनो आयपीएल मध्ये सुद्धा आपण पाहतोय टेनिस क्रिकेट खेळून सुद्धा बरेचसे खेळाडू आयपीएल मध्ये गेले प्रवीण तांबे त्यातला जागता उदाहरण अनिल अनिल नागती नागती सोबत सोबत आमचा मित्र त्याच्या प्रवीण तांबे आपल्या आयुष्याच्या वयाच्या बेचाळीसव्या वर्षी त्याने आयपीएल खेळलाय तुला सांगतो गोष्ट मी जेव्हा गेलो होतो त्यांचा कॅप्टन रवी सुर्वे म्हणून आता कोलाडला आमची त्यांची गाठभेट झाली तेव्हा प्रवीण तांबेचे विषय निघालेला रवी त्याला किती वेळा तरी कर्णधार म्हणून जातो तू बॅटिंगला जा बॉलिंगला जा तर त्या दिवशी भरभरून तो भर भर सांगत होता आणि आता आपण पाहतोय की आयपीएल मध्ये किती तरी मोठी बोली लावली जाते स्टार्क वरती के के आर ने चोवीस कोटी पंच्याहत्तर लाख रुपये चौदा सामने तो खेळणार आहे एकूण बावन्न षटक तो टाकेल तीनशे छत्तीस चेंडू आणि त्याला चोवीस कोटी पंच्याहत्तर लाख रुपये म्हणजे प्रत्येक चेंडूवरती त्याला सात लाख बत्तीस हजार रुपये एक चेंडू सात लाख बत्तीस हजाराचा आणि कमींचा एक चेंडू सहा लाख दहा दहा हजाराचा असणार आहे या ठिकाणी मित्रांनो पहिल्या चेंडू वरती दोन धावा घेतल्या जात आहेत उमेर आणि अडसलन अशी नामवंत जोडी सलामीची जोडी खेलपट्टीवर पोहोचलेली आहे जरा विनंती असेल आपण या सामन्याला फास्ट करा कारण नंतर आणखीन एक सामना आपल्याला खेळवायचा आहे हा इथे चांगला फटका रिव्हर्स रिवर्स एक सुरेख फटका या ठिकाणी आपल्याला पाहायला मिळते आणि दोन धावा मिळत आहेत आरसाला आणि याला अर्सलान या दोन धावीने आपल्या वैयक्तिक चार धाव्यांवर संघाची धावसंख्या सुद्धा होते चार बंटी बंटी की ये गेंद देखिए बंटी का एक्शन देखिए विक की याद दिलाता हुआ लेकिन यहाँ पर बहुत ही शानदार चौका कमाल की बल्लेबाजी भरसलान पल्लवकर करने की है दोस्तों शानदार स्ट्रोक सीधे बैट से उल्टे बैट से हर तरह में मिस्टर 360 की तरह बल्लेबाजी कर रहे हैं पल्लों कर चार के सात रनों की संख्या बढ़ती हुई आगे तेजी से आठ रन चौबीस रनों का जीत का लक्ष्य आठ रन प्रति ओवर के औसत से बल्लेबाजी करनी है और शुरुआत बहुत ही बढ़िया हुई है आगाज बहुत ही बढ़िया है वो तो कहते हैं ना कि भीगे हुए से तू प्रवास करके तो देख अंजाम उसके हाथ है तू आगाज करके तो देख यानी भीगे हुए परोसे परिंदों को प्रवास करना बहुत मुश्किल होता है लेकिन यहां पर तो कमाल का लॉफ्टेड शॉट देखिए छ रन के लिए क्या कहने अरसरन पल्लव करके लॉफ्टेड शॉट देखिए प्रॉपर टाइमिंग देखिए यह कमाल का टाइमिंग था और यह कमाल का स्ट्रोक ने? था लॉफ्टेड छह रन के लिए कवर के क्षेत्र में खेला और रनों की संख्या चौदह अब केवल दस रनों की आवश्यकता चौदह गेंदे दस रन बंटी की यह वाली फ्लाइटेड गेंद थी थोड़ा सी लालच दी थी ललचाया था अरसलान पल्लवकर को आगे आने पर शायद मजबूर कर रहे थे लेकिन अरसलान भी बहुत ही सूझबूझ के साथ बिल्कुल एक मैचर्ड इनिंग इस मैच में खेलते हुए नजर आ रहे कोई जल्दबाजी नहीं जिस प्रकार से गेंद आ रही है गेंद के मेरिट के हिसाब से बल्लेबाजी हो रही है फिर से एक मरतबा लालच दबरी गेंद इस मरतबा अष्टम से बाहर जाती हुई खेला ज़रूर है उमेर ने डीप कवर में एक रन मिलेगा और एक ही रन से यहाँ पर बल्लेबाजों को संतुष्ट होना पड़ेगा क्योंकि दूसरा रन खतरनाक साबित हो सकता है बहरहाल यहाँ पर एक ही रन से संतुष्ट हुए दोनों ही बल्लेबाज उमेर हो या फिर अरसलान पहली ओवर की समाप्ति हो चुकी है पहली ओवर की समाप्ति पर रन बने हैं सोलह बगैर कोई नुकसान के बारह गेंदे जीत के लिए आठ रनों की जरूरत बारह गेंदे मैच जीतने के लिए केवल आठ रनों की जरूरत और लीजिए शानदार छकाता हुआ उमेर के बल्ले से अब सिर्फ दो रन की जरूरत ना, ना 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 ना। कुनाल का जल्द विकेट दोस्तों कहीं। ना कही। हो, फिर से एक मरतबा खूबसूरत ये मसल पावर है ये कमाल का स्ट्रोक है दोस्तों वाह भाई वाह उमेर क्या कहने चला बंटी हाँ मैच खेलवाए ना मरवा मरवा इलेवन बिरवाड़ी आणि या विजेता संघ अहमद इलेवन महाड या लवकरात लवकर शेवटचा सामना खूप महत्वाचा असेल अनसला विनंती असेल अनस इथे ये मित्रा तुझा नक्कीच तुझ्या कॅचवरती जो प्रेक्षक खुश झालाय प्रभावित झालाय त्याच्याकडून नक्कीच तुला शंभर रुपयाचा पारितोषिक आहे ना तौसी भाई पानसारे यांच्याकडून आपण पाहतोय मित्रांनो शंभर रुपयाचा पारितोषिक आनसारसाठी आलाय विनंती